یہ تھے ذاکر اہل بیت جناب عدیل الطاف جعفری صاحب. اب آپ کے سامنے ذاکر اہل بیت جناب وسیم عباس نوتک صاحب خطاب فرمائیں گے. ایک اعلان سماعت فرما لیں. دیونا گاؤں میں 26 صفر کو مجلس اعضاء ہوگی, جس میں جناب علامہ علی ناصر تلہاڑا, سید الذاکرین سید زیگم عباس شاہ صاحب آفٹی بابو ٹیشا, سید بدر اقبال, سید سکلین حیدر اور ذاکر اہل بیت وسیم عباس خطاب فرمائیں گے. تمام مومنین سے گزارش ہے 10 صفر 10 صفر المظفر کو کل وال سیدہ میں سالانہ مجلس اعضاء ہوگی, جس میں حبیب رضا حیدری اور علی رضا کھوکر اور ملک کے نامور علماء و ذاکرین خطاب فرمائیں گے. 21 صفر المظفر کو اسی امام بارگاہ میں سالانہ مجلس اعضاء ہوگی, جس میں سید الذاکرین سید زیگم عباس شاہ, سید علی رضا بخاری, غلام عباس بلوچ, ذاکر اہل بیت مقصود عباس, سید الذاکرین جناب سید سجاد حیدر شاہ آف چکشماری, ذاکر اہل محمد عدنان صابر بہل, ذاکر اہل بیت اظہر عباس بلوچ, ذاکر اہل بیت تقی عباس قیامت, علامہ یاسین قادری, ذاکر اہل بیت علی احمد جویا, ذاکر اہل بیت وسیم عباس اور سید سکلین عباس خطاب فرمائیں گے. تمام مومنین سے گزارش ہے ان مجالس اعضاء میں شرکت فرما کر ثواب دارین حاصل کریں. جو پیچھے بیٹھے ہیں ان مومنین سے گزارش ہے ایک ایک قدم آگے تشریف لے آئیں. اب آپ کو مجلس اعضاء سے خطاب فرمانے کے لیے تشریف فرما رہے ہیں جناب ذاکر اہل بیت وسیم عباس. ان کی آمد کے لیے باواز بلند نعرہ تکبیر, کافی حضرات تشریف فرما ہیں, بلند آواز سے نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ حیدری, برائے خوشنودی محمد و آل محمد, بلند تر صلوات. صلوات پڑھو محمد و اہل بیت. جتنے احباب تشریف فرماؤ کوشش کرو صلوات اونچی آواز نال صلوات دا پڑھنا عظیم عبادت ہے, عبادت سمجھ کے باواز بلند صلوات پڑھو محمد. تہاڈا میرا چھواں بادشاہ مولا امام جعفر صادق علیہ السلام دا فرمان ہے, جڑا بندہ خلوص نیت نال ساری ذات تے صلوات پڑھ دے اس دے رزق وچ کمی نہیں آ سکدی. اپنے وسعت رزق واسطے صلوات پڑھو. دعائے برائے ظہور امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کن لولیک الحجت ابن الحسن علیہ الصلاۃ والسلام, صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعت وفی کل ساعت من ساعت اللیل والنہار, ولیا وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا وعینا, حتا تسکنہ ورزق آ طوان و تمتہ فیہا طویلا. یا رب محمد و آل محمد, صلی علی محمد و آل محمد, وعجل فرجا آل محمد. اللہم انی اسعلکا بحق مظلوم علیہ الصلاۃ والسلام, اللہم انی اسعلکا بحق مظلوم علیہ الصلاۃ والسلام, اللہم انی اسعلکا بحق مظلوم علیہ الصلاۃ والسلام. الہ العالمین جتنے حاضر بیٹھے ان گناہ معاف فرما, بانیان مجلس دی صفیزا وچھائی کریم اللہ اپنی بارگاہ وچ عبادت شمار فرما, دور قریب توں جتنے عزادار
मातमी मुकानी तशरीफ ले आए न मेरा लवस्ता ही अपनी इज्जत दा वस्ता ही अपनी अजमत दा सारे अंदर टुरया कबूल और मंजूर फरमा अली उन वली उल्लाह पढ़न वाले अंदी जिंदगी दराज फरमा या हुसैन दी सदा बुलंद करन वाले अज़ादारां दी मातमियां दी मेरा मौला हिफाजत फरमा सारियां दुआवां दी को दुआ वाजिब नहीं वाजिब समझ के हर बंदा मीन अक्सी रहमान ते रहीम अल्लाह वारिस ए विलायत अमीर अल मोमिनीन अलैहि सलाम वारिस ए खूने हुसैन अलैहि सलाम इमाम ज़माना दे ज़हूर रिश्ता जी फरमा मेरा अल्लाह मेरे बहर में इमाम दा जल्द ज़हूर फरमा अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व जिल फरजा आले मुहम्मद इमाम ज़माना दी सेहत व सलामती वास्ते सलवात पढ़ो जो दुआ है करीम अल्लाह तुहाडे तमाम अहबाब दा जगह मजलिस पाक ते टुर रहा कबूल और मंजूर फरमावे जिहड़ी अनेक शरई हाजात लैके इज्जत वाले इस पाक दरबार च आयो माँ हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम दी तुहानूं खाली ना बुलावे इजाज़त है जी मैं दो चार गल्लां फज़ाइल दीआं कर लवां बिस्मिल्लाह मदीना मुहम्मद मस्जिद नबवी है मस्जिद नबवी च कायनात दा बादशाह बैठे कायनात दा बादशाह कल्ला मस्जिद नबवी च नहीं बैठा नबी दे नाल नबी दे सहाबा तशरीफ फरमा है मुस्तफा अपने सहाबा दे चेहरे नूं वेखे मुस्तफा मुस्कुरा के पे फरमांदे न अगर तुहाडी तबीयत होवे ते मैं तुहानूं अपने भरा अली दी फजीलत ना सुनावां बिस्मिल्लाह करना सलामत रहो जी बादशाह पे फरमांदे न अगर तुहाडी तबीयत होवे ते मैं तुहानूं अपने भरा अली इब्ने अबी तालिब दी फजीलत ना सुनावां आखण वाले कौन है मुहम्मद मुस्तफा सुनने वाले कौन इन सहाबा आख रहे ओ जिहड़ा अल्लाह दे हुक्म दे बगैर बोलदा ही कोई नहीं हाय मैं सदके हो जावां आखण वाला ओ है जेड़ा अल्लाह दे हुक्म दे बगैर बोलदा ही नहीं और अगर सीरत मुहम्मद मुस्तफा पढ़ के वेखो ना जितने बंदे बैठे हो इज्जत वाले हो दो काम रसूल अपनी सारी जिंदगी ज्यादा किते हैं दो काम रसूल ज्यादा केड़े किते हैं पहली रसूल अल्लाह ते अल्लाह दे दीन दी गल कीती है दूसरी रसूल अपने भरा अली इब्ने अबी तालिब दी गल कीती या या सारे मिलके दो हाथ बुलंद करके उच्चा नारा हैदरे रसूल दो काम अपनी सारी जिंदगी ज्यादा किते या अल्लाह दे दीन दी गल कीती या अपने भरा अली इब्ने अबी तालिब दी गल कीती है पहला जुमला आज दी मजलिस दी फजीलत दा तुहाडे तक पहुंचाण लगा मैं आखे या अल्लाह दी गल ज्यादा कीती है या अपने भरा अली इब्ने अबी तालिब दी गल ज्यादा कीती है अगर रसूल नू 10 बंदे मस्जिद च मिलने ते रसूल गल अपने भरा अली इब्ने अबी तालिब दी कीती है अगर रसूल नू 50 बंदे मिलने रसूल गल अपने भरा अली इब्ने अबी तालिब दी कीती है अगर रसूल नू 100 बंदा मिले है ना रसूल गल अपने भरा अली इब्ने अबी तालिब कीती है बंदा शिया होवे विलायत अली मंदा होवे ते न बोले इज्जत आलियो 18 ज़िलहज नो अगर पैगंबर नो 125,000 बंदा भी इकट्ठा मिल गया ना रसूल गल अपने भरा अली इब्ने अबी तालिब मैं सद कर बिस्मिल्लाह कर यार अगर रसूल नू 125,000 भी इकट्ठा मिले है गल रसूल अपने भरा अली इब्ने अबी तालिब दी कीती नबी अपने सहाबा दे पास वेख के पे फरमांदे ने अगर तुहाडी तबीयत होवे यानी रसूल जानदे हन कुछ दी तबीयत नहीं भी होंदी अली सुणन दी आहा
सलामत रहो। बिस्मिल्लाह। हर बंदे की तबीयत होंदी नहीं जो अली सुने। रसूल पे फरमाते अगर तुहाडी तबीयत होए, साहबा फरमाए बिस्मिल्लाह बादशाह सुनाओ। नबियां दे सुल्तान पे फरमाते मत गौर नाल सुनो। अन नज़रो अला वजहे अलीयुन इबादा, मेरे भरा अली इब्ने अबी तालिब दा चेहरा वेखना इबादत है। मेरे भरा अली इब्ने अबी तालिब दा चेहरा वेखना इबादत है। कौन आख रहे है? रसूल फरमा रहे। ओ रसूल जिहड़ा अल्लाह दे हुक्म दे बगैर बोलदा नहीं, ओ प्यादे अली दा चेहरा वेखो तो इबादत है। उसे रसूल आख्या इबादत अल्लाह दे सिवा किसे दी है ही नहीं। आख रहे है चेहरा अली दा हे इबादत, यानी चेहरा अली दा वेखो ते इबादत अल्लाह दी हो से। हुण फतवे अली किताब बंद करके मुल्ला जेब च पा। अगर अली दा चेहरा वेखण नाल अल्लाह दी इबादत है, फिर अली कोलों मदद मंगण नाल शिरक नहीं। अल्लाह दी मदद दा नाम अली इब्ने अबी तालिब। या अल्लाह दी मदद दा नाम अली इब्ने अबी तालिब। रसूल पे फरमाते हैं मेरे भरा अली इब्ने अबी तालिब दा चेहरा वेखना इबादत है। रसूल फरमाए इबादत है, इबादत अल्लाह दी चेहरा अली दा वेखो तो इबादत अल्लाह दी हो सी। बंदा उठिया उसका क्या बादशाह तुसी पिया दियो भाई अली बादशाह दा चेहरा वेखना इबादत है। बादशाह अज अली साडे दरमियान च हैन, कल अली इत्थे ना हो सैन। फिर जड़े बंदे हो सन जिन्हों के दरमियान अली न हो सी, बादशाह उते इबादत तो महरूम रह गए। मुहम्मद मुस्तफा फरमाए मैं अल्लाह दे अदल दा बनाया होया नबी आ, मैं मुस्तफा प्यादा। जदा अली ना होया सामने, व जिक्र अली यो निबादा, जड़ा मेरे फिरा दा जिक्र कर सी अल्लाह उसनों इबादत शुमार कर। यानी अली हैन ते चेहरा वेखना इबादत, अली न होवेन ते जिक्र करना इबादत। फिर बंदा उठिया उस आगे या रसूल अल्लाह तुसी आख्या अली दा चेहरा वेखना इबादत। या रसूल अल्लाह तुसी आख्या अली बादशाह दा जिक्र करन इबादत। ते बादशाह अगर अली दे जिक्र ते भी पाबंदी लग जाए, यानी उस दौर च भी बंदे हरामी हैं जिन्हां नूं पता आई भाई अली दा जिक्र पाबंद हो सकदे, इन्हां के अगर अली दे जिक्र ते पाबंदी लग जाए। बादशाह फरमाए अगर अली दे जिक्र ते भी पाबंदी लग जाए ना, हुब्बो अली निबादा, चुप करके मेरे भरा दी मुहब्बत अपने दिल च रखी, अल्लाह तेरी इबादत कबूल कर ले सी। मेरे भरा अली दी मुहब्बत दिल च रखे, अल्लाह उसनों भी इबादत शुमार कर सी। चेहरा वेखना अली दी इबादत, जिक्र करना अली दी इबादत, मुहब्बत रखनी अली दी इबादत। यानी जेड़ा भी अली अमीर अल मोमिनीन दा चेहरा वेखे उसकी इबादत है। रसूल ये नहीं आख्या कौन वेखे ते कौन ना वेखे, रसूल आख्या जेड़ा ही वेख सी उसकी इबादत है। यानी अगर नबी अली दा चेहरा वेखण ते नबियां दी इबादत है, अगर मलाइका अली दा चेहरा वेखण ते मलाइका दी इबादत है, अगर सहाबी अली दा चेहरा वेखण ते सहाबियां दी इबादत है, अगर शिया अली दा चेहरा वेख लोवे ते शिया दी इबादत है, अगर सुन्नी अली दा चेहरा वेखे ते सुन्नी दी इबादत है। जुमला कायनात नालों वजनी आखण लगा, अल्लाह दी सारी कायनात जिस बादशाह दा चेहरा वेख के अपनी इबादत करे ना, वतन आलियो उस बादशाह नूं अली आखदेन। अली जैसा सरदार जिस बादशाह दा चेहरा वेख के अपनी इबादत करे उसनों मुहम्मद मुस्तफा आखरे। कायनात जिस दा चेहरा वेख के अपनी इबादत करे उसनों अली आखदेन। और अली जैसा बादशाह, अली जैसा सरदार, अली जैसा शहनशाह जिस चेहरे नूं वेख के अपनी इबादत करे ना, उस बादशाह नूं मुहम्मद मुस्तफा ने। जिसनों अली वेख के अपनी इबादत, जिसका चेहरा वेखना इबादत है वो जिसनों वेख के इबादत करे, जिसका जिक्र करना इबादत है वो जिसनों वेख के इबादत करे, जिसकी मुहब्बत रखना इबादत है
ਉਹ ਜਿਸ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਆਪਣੀ ਇਬਾਦਤ ਕਰੇ ਉਸ ਨੂੰ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਕਿਉਂ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਅਲੀ ਜੈਸੇ ਸਰਦਾਰ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਵੇਖਿਆ, ਕਿਉਂ? ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਆਸ਼ਿਕ ਦਾ ਨਾਮ ਅੱਲਾ ਹੈ। ਹਾਏ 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 ਸਲਾਮ ਯਾ ਉਹ ਆਸ਼ਿਕ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਜਿਹੜਾ ਅੱਲਾ ਹੈ, ਉਹ ਆਸ਼ਿਕ ਹੈ, ਉਹ ਮੁਹਿੱਬ ਤੇ ਮੁਸਤਫਾ ਮਹਬੂਬ ਹੈ। ਤੇ ਇਬਾਦਤ ਕਿਉਂ ਨਾ ਹੋਵੇ ਉਸ ਅੱਲਾਹ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਦਾ ਨਾਂ ਅਲੀ ਇਬਨ ਅਬੀ ਤਾਲਿਬ। ਆਏ ਹਾਏ ਹਾਏ ਐਨੁੱਲਾ ਉਸ ਅੱਲਾਹ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਦਾ ਨਾਂ ਅਲੀ ਇਬਨ ਅਬੀ ਤਾਲਿਬ। ਉਹ ਮਹਬੂਬ ਹੈ ਕਿਸ ਦਾ? ਉਸ ਵਾਹਿਦ ਲਾ ਸ਼ਰੀਕ ਦਾ। ਉਹ ਮੁਹਿੱਬ ਇਹ ਮਹਬੂਬ ਹੈ, ਉਹ ਮੁਹਿੱਬ ਇਹ ਮਹਬੂਬ ਹੈ। ਜ਼ਮਾਨੇ ਦੀ ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਨਹੀਂ ਹਈ, ਇੱਕ ਮੁਹਿੱਬ ਆਈ, ਇੱਕ ਮਹਬੂਬ ਆਈ। ਹਾਏ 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 ਇੱਕ ਮੁਹਿੱਬ ਆਈ, ਇੱਕ ਮਹਬੂਬ ਆਈ, ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਨਹੀਂ, ਇੱਕ ਮੁਹਿੱਬ ਇੱਕ ਮਹਬੂਬ। ਬਸ ਲੁਤਫ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਜੋ ਮੁਹਿੱਬ ਹਈ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲਾ, ਮੁਹਿੱਬ ਹਈ ਬਣਨ ਵਾਲਾ, ਮੁਹਿੱਬ ਬਣਨ ਵਾਲਾ, ਬਣਾਉਣ ਵਾਲਾ, ਮਹਬੂਬ ਬਣਨ ਵਾਲਾ, ਯਾਨੀ ਜਿਹੜਾ ਬਣਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਉਹ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਉਹ ਬਣਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਉਸ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਹੈ। ਇਸ ਨਾਲ ਉਹ ਸੋਹਣੀ ਸੁੱਤਰ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਅੱਜ ਦੀ ਮਜਲਿਸ ਵਿੱਚ ਨਾ ਹੋਏ। ਆਪ ਦੱਸੋ ਬਈ ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਇਖਤਿਆਰ ਮਿਲ ਜਾਵੇ ਜੋ ਆਪਣਾ ਮਹਬੂਬ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਬਣਾਵੇ, ਤਾਂ ਬੰਦਾ ਕਿਤਨਾ ਕੁ ਸੋਹਣਾ ਕਰਕੇ ਬਣੇ ਸੀ। ਯਾਨੀ ਅਗਰ ਅੱਜ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਇਖਤਿਆਰ ਮਿਲ ਜਾਵੇ ਜੋ ਆਪਣਾ ਮਹਬੂਬ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ, ਯਾਨੀ ਜਿਸ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਜਿਸ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਉਹ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਬਣਾ ਲਵੇ, ਔਰ ਸਿਰਫ ਪਿਆਰ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ, ਸਿਰਫ ਮੁਹਿੱਬ ਕਰਕੇ ਨਹੀਂ ਬਣਾਇਆ, ਬਲਕਿ ਆਪਣੀ ਪਹਿਚਾਣ ਕਰਵਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਬਣਾਇਆ। ਯਾਨੀ ਸਿਰਫ ਮੁਹਿੱਬ ਨਹੀਂ, ਆਪਣੀ ਪਹਿਚਾਣ ਵਾਸਤੇ। ਉਸ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਇੱਕ ਛੁਪਿਆ ਹੋਇਆ ਖਜ਼ਾਨਾ, ਮੈਂ ਚਾਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਪਹਿਚਾਨਾ ਜਾਊਂ, ਤਾਂ ਮੈਨੇ ਇਨਕੋ ਖਲਕ ਫਰਮਾਇਆ। ਯਾਨੀ ਆਪਣੀ ਪਹਿਚਾਣ ਵਾਸਤੇ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਹੈ ਮਹਬੂਬ ਜੋ ਸੋਹਣਾ ਕਰਕੇ ਬਣਾਉਣਾ ਹੈ, ਦੂਸਰਾ ਆਪਣੀ ਪਹਿਚਾਣ ਵਾਸਤੇ, ਯਾਨੀ ਮੈਂ ਏਡਾ ਕੁ ਸੋਹਣਾ ਕਰਕੇ ਬਣਾਵਾਂ ਜਿੱਥੇ ਇਹ ਨਜ਼ਰ ਆਵੇ ਨਾ ਉੱਥੇ ਮੈਂ ਨਜ਼ਰ ਆਵਾਂ। ਆਏ ਹਾਏ ਆਏ ਹਾਏ ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ। ਯਾਨੀ ਜਿੱਥੇ ਇੰਜ ਨਹੀਂ, ਸਾਰੇ ਮਿਲ ਕੇ ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਉੱਚਾ ਨਾਰਾ ਹਾਇਦਰੀ। ਜਿੱਥੇ ਇਹ ਨਜ਼ਰ ਆਵੇ ਉੱਥੇ ਮੈਂ ਨਜ਼ਰ ਆਵਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਆਪ ਨਜ਼ਰ ਆ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਅਗਰ ਆਪ ਨਜ਼ਰ ਆਵੇ ਫਿਰ ਉਹ ਲਈ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਆਪ ਨਜ਼ਰ ਉਸ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ ਹੀ। ਉਸ ਅੱਗੇ ਮੈਂ ਇੰਜ ਦਾ ਬਣਾਵਾਂ ਜਿੱਥੇ ਇਹ ਸਾਹਮਣੇ ਹੋਵੇ ਨਾ, ਤੇ ਵੱਤ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਮੰਨਣਾ ਪੈ ਜਾਵੇ ਜਿਹਦਾ ਮਹਿਬੂਬ ਏਡਾ ਸੋਹਣਾ, ਯਕੀਨਨ ਲਾ ਸ਼ਰੀਕ ਹੈ, ਜਿਹਦਾ ਮਹਿਬੂਬ ਇਤਨਾ ਪਿਆਰਾ ਹੈ, ਜਿਹਦਾ ਮਹਿਬੂਬ ਏਡਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਹੈ, ਜਿਹਦਾ ਮਹਿਬੂਬ ਏਡਾ ਸੋਹਣਾ ਹੈ, ਉਹ ਆਪ ਲਾ ਸ਼ਰੀਕ। ਇਹ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲਾ, ਉਹ ਬਣਨ ਵਾਲਾ, ਬਈ ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਨਹੀਂ, ਇੱਕ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਇੱਕ ਬਣਨ ਵਾਲਾ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਚਲੋ ਇੱਕ ਜੁਮਲਾ ਹੋਰ ਆ ਗਿਆ, ਉਹ ਵੀ ਆਖਾਂ। ਯਾਨੀ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਬਣਾਵੇ, ਕੋਈ ਕਾਰੀਗਰ, ਉਸਦੀ ਇਹ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਬਈ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਐਡਾ ਸੋਹਣਾ ਬਣਾਵਾਂ ਨਾ, ਇਤਨਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਬਣਾਵਾਂ ਬਈ ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਇਸ 'ਤੇ ਪੈ ਜਾਵੇ ਉਹ ਇਸਦਾ ਦਿਲ ਦਾਦਾ ਹੋ ਜਾਏ। ਯਾਨੀ ਉਸਨੂੰ ਐਡੀ ਸੋਹਣੀ ਲੱਗੇ, ਉਹ ਇਹ ਕੰਮ ਅਜ਼ ਕੰਮ ਜ਼ਰੂਰ ਪੁੱਛੇ, ਯਾਰ ਕਿਸ ਐਡੀ ਸੋਹਣੀ ਬਣਾਈ, ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਜੀ, ਕਿਸ ਇਤਨੀ ਖੂਬਸੂਰਤ। ਮਿਸਾਲ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਇਹ ਮਿੰਬਰ ਹੈ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ, ਇਹ ਕਿਸੇ ਕਾਰਖਾਨੇ 'ਚ ਬਣ ਕੇ ਆਏ, ਕਿਸੇ ਬੜਾਈ ਕੋਲੋਂ ਬਣ ਕੇ ਆਏ, ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਜੀ, ਕਚਹਿਰੀਆਂ ਦੁੱਧ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਨਾ, ਕਿਸੇ ਕਾਰਖਾਨੇ 'ਚੋਂ ਆਇਆ, ਲੱਕੜੀ ਵਾਲੇ ਕਾਰਖਾਨੇ 'ਚੋਂ। ਅੱਛਾ ਇਹ ਮਿੰਬਰ ਇਹ ਸੋਹਣਾ ਕਰਕੇ ਬਣੇ, ਬੰਦਾ ਉੱਥੋਂ ਇਮਾਮ ਬਾਰਗਾਹ 'ਚ ਦਾਖਲ ਹੋਇਆ ਮਜਲਿਸ ਸੁਣਨ ਵਾਸਤੇ, ਉੱਥੇ ਆ ਕੇ ਬੈਠਾ ਹੈ, ਮਿੰਬਰ 'ਤੇ ਉਸਦੀ ਨਿਗਾਹ ਪਈ ਹੈ, ਏਡਾ ਸੋਹਣਾ ਬਈ ਉਸਦੇ ਦਿਲ 'ਚ ਉਤਰ ਗਿਆ ਹੈ। ਹੁਣ ਉਸਦੇ ਜ਼ਿਹਨ 'ਚ ਇੱਕੋ ਖਿਆਲ ਹੈ ਬਈ ਜਿੱਦਾਂ ਮਜਲਿਸ ਮੁੱਕੇ ਨਾ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਬਾਨੀ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛਾਂ ਦੇ ਜ਼ਈਏ ਬਣਵਾਇਆ ਕਿੱਥੋਂ ਆਈ। ਆਏ ਹਾਏ ਆਏ ਹਾਏ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸਮਝ 'ਚ ਆ ਗਈ ਇਹ ਗੱਲ, ਇਹ ਮੈਂ ਬਾਨੀ ਕੋਲੋਂ ਇਹ ਜ਼ਰੂਰ ਪੁੱਛਾਂ ਬਈ ਇਹ ਬਣਵਾਇਆ ਕਿੱਥੋਂ,
यानी उस ए नहीं आखना एक किंज बने है, उस ए पूछना है बनवाया कितों, यानी हे मिंबर इमाम बारगाह पहचान है उस कारीगर दी जिस बनाया है, उस पहली पहली मखलूक बनाई है इज्जत आले, उस एडा सोना बनाया ना एडा सोना बनाया है, उस जिथे इस नूं रखे है ना बंदियां चेहरे दी जियारत करके आखिया होर किसे शह दी जरूरत ही नहीं रह गई। एडा सोना इतना खूबसूरत करके बनाए, वो बनाने वाला ए बनने वाला मुहिब बनाने वाला महबूब बनन वाला हुण मुहिब दे इख्तियार च होवे। मैं अगे भी गल की बई वह अपना महबूब अपनी मर्जी के मुताबिक बनावे फिर वह कितना सोहना, जिमें जिमें उसका दिल करसी ना भाई मेरे महबूब का चेहरा इंज का हो चेहरा उंज का बने सी, मेरे महबूब दियाँ अखा इंज दियाँ होन वह अखा इंज दियाँ बनावी रो इज्जत आलियो उस बनाए तो ये बने जिमें जिमें उसका दिल करता गया ना उवें उवें मुहम्मद न बनेंदा गया है, जिमें जिमें उसका दिल किया जो मेरे महबूब दियाँ जुल्फा होन उंज जुल्फा बनाइया ने, जिमें उसका दिल किया मेरे महबूब की पेशानी होवे उस उंज अपने महबूब की पेशानी बनाइए, जिमें उसका दिल किया मेरे महबूब के हथ होवेन इंजे उस अपने महबूब के हथ बनाए ने, जिमें उसका दिल किया मेरे महबूब के पैर होवेन इंजे उस अपने महबूब के पैर बनाए ने। इज्जत आलियो जदा सार तो लैके पैर तक अपना महबूब बना बैठे ना हूँ बनिया ही एडा सोना है, अपना महबूब बना बैठे ना हूँ रिया नहीं गया हूँ पहला जुमला ही आखिया ओ मेरा सोना नबी ओ मेरा प्यारा मुहम्मद मैं अपनी इज्जत की कसम है अगर तैं मुहम्मद नो ना बनावा हाँ मैं जमाने की कोई शय ना बन। या अगर मैं ते मुहम्मद नू ना बनावा मैं जमाने दी कोई शय ना बनावा, हर शय तेरी वजह तो, और फिर हदीसे कुदसी फरमाए जो हर शय अपने महबूब दी वजह तो बनाई, सारी कायनात अपने महबूब दी वजह तो, उस दी पेशानी दा पसीना लिया इस ते नबी पैदा कीते से, आए हाय उस दी पेशानी दा पसीना लिया इस ते नबी पैदा किए, उस दे रुखसारा का पसीना लेस ते मलाइका पैदा किए, उस दी छाती का पसीना लेस ते पहाड़ खलक फरमाए, उस दे हत्थां का पसीना ले ते दरिया खलक फरमाए, उस दे पैरां का पसीना ले ते अल्लाह जमीन बनाइए, पैरां दे पसीने चो मुहम्मद दे पैरां दे पसीने चो अल्लाह जमीन बनाइए। सियाने बंदे बैठे हो चेहरे का पसीना पसीना होंदा, हत्थां का पसीना पसीना होंदा, हत्थां का पसीना पसीना होंदा, छाती का पसीना पसीना होंगे, लेकिन पैरां दे पसीने नू पसीना नहीं पैरां दी मैल आख्या वेंदा है। बंदा शिया होवे ते ना बोले इज्जत आलिया अल्लाह पिया दे मैं जमीन बनाइए मुहम्मद दे पैरां दी मैल चो, ओ मुल्ला हया कर मुहम्मद दे पैरां दी बनन वाली मैल चो जमीन चो खाण वाला रिज़्क खा के फिर भोंक दे जो मुहम्मद मेरे जिया बशर है। या सलामत रहो जी सलामत रहो बिस्मिल्लाह। बस यही हाई मेरे हिस्से दी फजैल दी नौकरी बिस्मिल्लाह करा बिस्मिल्लाह। आज 27 मुहर्रम है, दो दिन पहले सैयदां दे बूहे ते दो जनाजे पे हुए हैं। मैं सदके च 5 मुहर्रम सैयदां दे बूहे ते रोण वाले दो जनाजे या 10 मुहर्रम एक तो ज़्यादा जनाजे हैं सैदां दे बूहे ते या 5 मुहर्रम एक तो ज़्यादा जनाजे हैं सैदां दे बूहे ते रोण वाले दोवे जनाजे कोई आम जनाजे नहीं, ओ जनाजे हैं जिन्हां नूं शाम खा गई है। मैं सदके जिन्हां नूं शाम खा गई, रोण वाले एक जनाजा मदीने
एक जनाजा शाम दे बारों जेड़ा मदीने जनाजा उसकी जवानी शाम खा गई, जेड़ा शाम दे बारों जनाजा उनकी ज़ईफी शाम खा गई। रोना लियो इस नालों वड्डी गुरबत की सतर रे, जिस ए दोवे जनाजे चाहे ना उदा बचपन शाम खा गई आए। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। अज रुक मिल अल्लाह एक आंसू आ गया एक एक और आ जाए। मेरे बुजुर्ग तशरीफ फरमाएं दुआ वास्ते, एक दी ज़ईफी एक दी जवानी शाम खा गई। एक होर सतर अखा अरमान दी, एक जनाजा बाबा जी मदीने एक जनाजा शाम। अरमान पता किस गल दे? अरमान इस गल दे जेड़ा मदीने जनाजा ही ना, जिस उस जनाजे ते सब नालों चोखे वैण करने आना वह शाम दे बारों आखरी वेले ते आई। रोण लियो जेड़ा जनाजा शाम दे बार आई ना वह उस चावना आई जिसन मदीने जहर मिली हुई आई। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। ओ जनाजा जिस चावना आई उसन मदीने जहर मिल गई, जिस मदीने आले ते चोखे वैन करने आनो शाम दे बारों आदि पई आई। सजाद दादी दा आखरी सलाम होए, मैं सदके हो जावां। इंज बंदे जींदियां नाल वफा नहीं करदे। रोण आलियो जिवें फिजा सैन एक जुमला पढ़ने, कब्रा नाल वफा कीती चार बंदे हो इन्हां नाल किरे बंदा वहिंदा पिया ते कोई दुश्मन आ जावे ज़्यादा तादाद च होवे बंदे छोड़ वेंदे ने अलहदा हो वेंदे ने। इज्जत इमाम हुसैन की कसम है जिदा 9 लख इकट्ठाई ना करबला उस वेले भी फिजा नाल आई। रोण लियो जिदा शाम दे बाजार च लोग पत्थर मारे ना उस वेले भी अली दी धी दे सामने खलो गया दी आई, मेन मारो अली दी धी नू ना मार। मैं सदके हो जावा, मेन मारो अली दी धी नू ना मारो। जिदा शाम का दरबार आए ना ते इंज कैदी खलोते आण। रोण लियो अली दी धी दे बिल्कुल सामने फिजा, 9 घंटे का निरवार है दरबारे शाम का। 9 घंटा च इत्थे ही वफा दी हद मुक गई, 9 घंटा च फिजा ना सज्जा पैर चाहे। रोण लियो ना फिजा खब्बा पैर चाहे, चेंदी क्यों नहीं आई मत्ते मैं पैर चावा, किसे कमीने दी निगाह अली दी धी दे कदम ते पै जावे। रोण लियो जड़ी निगाह बर्दाश्त नहीं करती, अल्लाह जाने उस वेले किवें जींदी रही जदा बीबी यजीद नाल बोली। अल्लाह अज रुको मिल अल्लाह अज रुको मिल अल्लाह। मैं सदके हो जावा, जदा खलोती आई ना बीबी काफी दफा आखे अम्मा परदा छोड़ो, फरमाए नहीं जितनी देर जीनी आ उतनी देर तक नहीं। रोण लिया जिदा इस कमीने आखे ना हुसैन नु मराया इस वास्ते जो हुसैन नमाज नहीं पढ़दा। उस वेले माँ की कंड ते मत्था मार के पिया दी अम्मा हुण मेरी माँ दे जख्मी पासे दा वास्ता ही परदा छोड़, अम्मा हुण परदा ना छोड़े ही ते मेरा हुसैन नहीं बचदा। रोण लियो फिजा 2 कदम चाहे न आलिया दे सामने, हुण जिहड़ा बंदा जागदा बैठे उसकी हाय जरूरत सी उस फिजा जेड़ी रसूल टुरिया ते कदमा ते हाथ ला के आदी आई ना मैन जिंदगी दे। जिदा अली टुरिया ते कदमा ते हाथ ला के आख्या मैन जिंदगी दे, जिदा सैयदा टुरी ते कदमा ते हाथ ला के आदी आई मैन जिंदगी दे, पुछया क्यों मंगनी है जिंदगी ते रो के आदी आई। जिदा अध रात का वेला आंदे ना दोवे बहन बेरा इकट्ठे बह वेंदे आदि जमीन ते लकीर मार देन, एक पासे करबला लिख देन दूसरे पासे शाम लिख देन। रो के आदी बेरा करबला च बह के रोंद, बहन शाम च बह के रोंदी है, इतनी जिंदगी देवो मैं करबला दे नाल ही रोव, मैं शाम वाली दे नाल ही रोव। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। अली दीदी राजी हो इतनी जिंदगी मैं करबला विच भी हुसैन दे नाल, मैं शाम च आलिया दे नाल, सारी जिंदगी जिंदगी मंगती रही रसूल तो मंगी अली तो मंगी सैयदा तो मंगी। रोण लियो हुण जिसले बीबी आखे नम्मा परदा छोड़ ते फिजा परदा छोड़िया ते अली दी धी इस कमीने नाल बोलीए, हुण आसमान आले पासे मुंह करके आदी है मेरा अल्लाह हुण मैन मौत दे जा, मेरा अल्लाह मैं जींदी होवां अली दी धी नाल बोले।
अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अली दीदी थोड़ा वैन कबूल करे। मैं सदक्यो जावा बस आखिरी दफा जदा शाम टुरन लगे ना मेरा इमाम आए वेड़े इमाम आके मत्थे दे हाथ रखे रोण वाले मत्थे दे हाथ रख के इमाम पे फरमेंदे नम्मा मेरा सलाम होवे आली असर चाहे सजाद किन तैयार है रो के पे फरमेंदे नम्मा शाम रोण वाले शाम दा नाम है ना अली दीदी बैठी नहीं उठिए पुत्र वाले पास वे के पे याद ये जे शाम जाने फिर कलिया नहीं मैं भी तेरे नाल जाने रोण वाले आलिया फरमाए ना सजाद मैं भी तेरे नाल जाने अखा नहीं को खून दा समंदर लुड़ पिए ते माँ वाले पास वे के पे याद नम्मा ना रोआ मेन रात रोवाण वास्ते तेरी इको शाम ढेर है अम्मा ना रात रोआ मेन रात रोवाण वास्ते तेरी इको शाम बीबी फरमाए सजाद इमाम है शरीयत दे हर मसले तो वाकफ है एक मसला पूछा इमाम आख्या जी अम्मा रो के पे यादी अगर किसी नाल कोई वादा होवे हाय जड़े पहुंच गए उन्हां दी हाय निकल गई सजाद अगर किसी नाल कोई वादा कीता होवे ते सजाद बंदा वादा पूरा भी कर सकदा होवे ते वादा पूरा करना चाहिए या नहीं इमाम फरमाए हाँ मावाद करना चाहिए अखा वस पियां ते पुत्र दे गल च बावा पा के पया दी बस एक वादा मेरा वफा करवा दे सैयदा दे अम्मा केड़ा रो के पया दी जिंदा जिंदा ने शाम में तू सकीना नु आख्या ना हर किसे टुर जाने ते तू शाम राणे हुसैन दा रात रोण वाला बचड़ा हक ते बणदा मां दे कोल वंजिया मां कोल नहीं गई मेरे कोल आके मेरे कदमां ते हाथ ला गया दी ऐ सजाद पिया दे शाम रह जाने अम्मा तू मेरे नाल वादा कर होर कोई रुके या ना रुके तू शाम च राणे बीबी आदि मैं वादा कर रही आम और किसे दी कबर बने ना बने मेरी कबर शाम मैं सदके हो जावा होर किसे दी कबर बने या ना बने मासूमा मेरी कबर शाम अम्मा ठीक है उठो तैयारी करो रोना ले आलिया उठी सिर्फ आलिया नहीं उठी नाल बीबी फिजा ही उठे हाय करके रोना लिया सजाद वेखे ना दादी नू उठदा ते दोवे हाथ मत्थे ते मेरे इमाम रख ले ते रो के पया दे दादी हुण तुसी ज़ईफ हो दादी हुण तुसी ना जावो रोण लिया अखा वस पईआं ते रो के पया दी मां हई ते वादा वफा पिया करवे ने सजाद मेरा नहीं करवेंदा है अम्मा तुहाडा भी कोई वादा है रो के आदी वादे च फर्क इतने जड़ी ओ पई वेंदी है ओदा वादा है हुसैन दी जख्मी कन्नाली धी नाल सजाद मेरा वादा है मोहम्मद दे जख्मी पासे वाली धी नाल जड़ी टुर दे ले मैं कुआ दी आई मेरी धी कल्ला ना छोड़े मेरी ज़ैनब नो बड़े आया अली दीदी राजी होवे थोड़े ते कल बस आ गए शाम रोण वाले परवास कर गया अली दीदी दा रूह बस वैण करा अली दीदी दी कबर ते नौकरी हुसैन बादशाह दी धी दी कबर ते नौकरी रोण वाले शाम वेले हुसैन दी धी दी कबर ते होवे आ सुबह वेले आलिया दी कबर ते होवे आ बस इंजे दिन जिंदगी दे गुजरते रहे आ गया पंजी मुहर्रम दा दिन रोना लियो अज जदा उठिए ना हुसैन दी धी दी मजार तो ते कबर दे हाथ रख के पिया दी इंज लगदा है जो कल मुलाकात ना हो सी हायो मेरा अल्लाह हायो मेरा लाली दीदी थोड़ी हाय कबूल फरमावे इंज लगदा है जिवें कल मुलाकात ना हो सी अगर मैं ना आवां ते मैनूं हुसैन दीदी माफ कर छोड़े रोण वाले टुरी अली दी आलिया धी दी कबर ते इंज दोवे हाथ रखे दोवे हाथ अली दी आलिया धी दी कबर ते रख के पिया दी धी अली दी इंज महसूस पिया होंदे जिवें जिंदगी मुकण वाली है हायो मेरा अल्लाह इंज महसूस पिया होंदे जिवें जिंदगी मुकण वाली है धी नाल गल्लां पई करदी आई जो कंढ पिछों आवाज आई है अस्सलाम अलैका या अय्युह ज़ईफा ज़ईफा मेरा सलाम होए रोण वाले मत्था चाहेस बिनाई कमजोर आई मत्थे ते हाथ रख के पिया दिए कौन है मेन जंगल सलाम करण आला हायो मेरा अल्लाह कौन है मेन जंगल सलाम करण आला आवाज आई बीबी मैं मलकल मौत मलकल मौत है फरमाया हाँ बीबी मैं मलकल मौत अखा वस पईआं ते रो के पिया दिए मेरा जंगल च कोई वेखे ही
मेरा जनाजा चाहण आला, मेरी कबर बनाण आला, मेरे हाथ पैर बनाण आला, रोण आले मलकल मौत दी आवाज़ पई आंदी है, बीबी किसे नु बुलावना होवे तो बुला, बीबी मैं आज तक किसे नु मोहलत नहीं दिती, या हुसैन दी माँ दे बूहे ते खलोता, या आज तेरे वास्ते खलोता, किसे नु बुलावना होवे बुला, बस इको वैन रोण आले आलिया दी कबर ते मथा ते मथा मार के पैया दिए धी अली दी मलकल मौत आ गई है, आदिए मेरे हाथ पैर बनावण आला कोई नहीं, मेरा जनाजा छावण आला कोई नहीं, मेरी कब्र बनावण आला कोई नहीं, रोवण आले 1400 साल बाद तुहाडी हाय निकली है, अली दी आली अधी दी कब्र हल गई है, ओले ओले वैण आए अम्मा तू कोई बेवारिस है, हायो मेरा अल्लाह, हायो मेरा अल्लाह, अम्मा तू जन्नत दे सरदारां दी माँ है, अम्मा तू हसन अमीर दी माँ है, अम्मा तू हुसैन दी माँ है, अम्मा हसन नू बुला ले, अम्मा हुसैन नू बुला ले, रोवण आलिया हसन हुसैन दा नाम आवणा ई, दारैन कुरबान करा फिजा दी वफा दो, आलिया हुसैन दी कबर ते हथ रख्या है, अकल मार गया दिए किवें बुलावां, एक दे जनाजे चो तेर छिकेंदी रहिया, आदि है दूसरे दा जनाजा मैं तीरा ते वेख्या है, सुभान अल्लाह, फरमाया एक दा जनाजा तीरां ते वेखे, अम्मा हसन नू नहीं बुलावना, अम्मा हुसैन नू नहीं बुलावना, अम्मा वत गाजी नू बुलावे, रोण आले ओ गाजी दा नाम आवना, फिजा दा वैण वधे आदिए ना रोआ, ओंदे बाजो नाल कोई नहीं आ, अम्मा ना हसन नू ना हुसैन नू, अम्मा ना गाजी नू बुलें दियो, अम्मा अल्लाह दे नां ते दसो आवत किस नू बुलावणा है, रोण आले ओ जदन आलिया खे अम्मा किस नू बुलावणा है, आलिया दी कबर तो मथा चेंदी आई है, हकल मार गया दिए मेरा दिल आ दे मैं उस नू बुलावा, जेड़ा जंगलां च मेरे नाल, ओ जेड़ा दरबारां च मेरे नाल, जेड़ा दाइरा देवो मेरे नाल रसूल दियां धियां, अल्लाह अल्लाह।